जय जगन्नाथ गुड मॉर्निंग नमस्कार। आज हूँ मे 31 सोमवार। आज दिन भरी अनेक बड़ गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक आसी। तेज आसतु नजर पकाइबा आज सकाळर समस्त बड़ खबर गुड़िक कौन रही। नंबर 1 राज्य में बढ़िला लॉकडाउन। राज्य में पुणी थे लॉकडाउन को बढ़ाइले राज्य सरकार। जून 17 तारिख पर्यंत ओडिशा रे लॉकडाउन जारी रहिबो। तेबे एने सूचना देइचंती मुख्य शासन सचिव सुरेश कुमार महापात्र। सूचना अनुसार आसंता 17 तारिख पर्यंत ओडिशा रे लॉकडाउन रहिबो। तेबे ए समय रे पूर्व भली समस्त नियम और कटकणा को कड़ाकड़ी भाव में पालन करा। यह सहित केवल 3टी जिला नुआपड़ा गजपति और सुंदरगढ़ जिले में कटकणा को सामान्य कोहल करा जायछि। एही 3 जिले में सकाळ 7 रु दिन गोटाए पर्यंत दुकान बजार खोला रहिबो। बाकी समस्त जिले में दिन 11टा पर्यंत दुकान बजार खोला रहिबो। तेबे राज्य में एही 16 दिनिया लॉकडाउन रे स्थिति सुधुरिले जाई अनलॉक करा जिवो। नंबर 2 राज्य में संक्रमण कमुची कहिले एसआरसी। कोविड परिस्थिति को नहीं एसआरसी प्रेस मीट राज्य में धीरे धीरे पॉजिटिव रेट खसवा आरंभ करिछि। देखा गले देश में मध्य कोरोना संक्रमण एवं कमिबा आरंभ करिछि। राज्य में बहु परिमाणर कोरोना टेस्ट करा जाउछि। राज्य में 9टी जिले में 60% मामला आसुछि, किंतु राज्य में लॉकडाउन कारणरू एवं पॉजिटिव रेट कमिबार लागिछि। राज्य में पॉजिटिव हार 26 रु एवं 14% रे पहुंची। हेले आगको रज और सावित्री आसुछि, एथिपाई सतर्क न रहिले राज्य में पुणी थे संक्रमण बढ़िबो बोली से कहिसंती। नंबर 3 जून 1 रु नुआ नियम। जून 1 रु राज्य रे एवं देश में अनेक नियम परिवर्तन होउछि। ग्राहक मानक ऊपर यार सीधा सड़क प्रभाव पड़िबो। तेबे जानतु कौन सब नियम जून 1 रु परिवर्तन होउछि। प्रथमतः होउछि जून 1 तारिख ठाରୁ बदलिबो एलपीजी सिलिंडर दर। एलपीजी सिलिंडर दर एबे 850 टंका थिबा बेले कंपनी माने 1 तारिख ठाରୁ दर परिवर्तन करिवे। सेही भली 2 नंबर रे इनकम टैक्स रिटर्न रो नुआ वेबसाइट। इनकम टैक्स नुआ वेबसाइट जून 7 तारिख ठारू लॉन्च हेबो। सेही भली 3 नंबर रे बदल जिवो आईएफसी कोड। कानाडा बैंक सहित सिंडिकेट बैंक मिश्रण पर सिंडिकेट बैंक ग्राहक मानकु जून 30 तारिख मध्य नुआ आईएफसी कोड मिलिबो। पूर्वरु थिबा आईएफसी कोड जून 1 तारिख ठारू बदल जिवो। 4 नंबर गूगल स्टोरेज पॉलिसी परिवर्तन। जून 1 तारिख ठारू गूगल स्टोरेज पॉलिसी परिवर्तन हेउछि। एहा परे आपण गूगल फोटोस रे एबे अनलिमिटेड फोटो अपलोड करि परिबे नाही। एबे आपनको टंका लागिबो। 5 नंबर रे बैंक ऑफ बरोदा ग्राहक मानक पई जून 1 रु चेक पेमेंट प्रक्रिया रे परिवर्तन हेबो। एबे ग्राहक मानक पई पॉजिटिव पे कंफर्मेशन बाध्यतामूलक हेबो। नंबर 4 जून 10 रे सूर्य पराग। चलित वर्षर प्रथम सूर्य पराग जून 10 2021 गुरुवार हेबा पई जाउछि। जून 10 रे हेबाकु जाउथिबा सूर्य पराग भारत में आंशिक दृश्यमान हेबो। एही पराग अपराह्न 1:42 रु आरंभ हेबो, जहाँकि संध्या 6:41 रे शेष हेबो। 5 घंटा धरी एही पराग प्रक्रिया चलिबो। तेबे भारत में यह आंशिक दृश्यमान हेबो। ज्योतिष शास्त्र अनुसार जेहेतु भारत में आंशिक मात्रा रे पराग देखाजिबो, तेणु एथिपाई किछि बारण कराजिबो नाही। नंबर 5 बिहार सरकार बड़ घोषणा। कोरोना महामारी जो पितामाता हराई पिलामानंक पई बड़ घोषणा करिसंती बिहार सरकार। घोषणा मुताबक शिशु सहायता योजना माध्यम 18 वर्ष हेबा पर्यंत एही सब पिलामानंकु मासिक 1500 टंका देबे बिहार सरकार। नंबर 6 सांबादिक मानक 10 लाख सहायता। यूपी रे कोरोना महामारी रे प्राण हराई कार्यरत सांबादिक मानक 10 लाख टंकार आर्थिक सहायता देबे योगी सरकार। मुख्यमंत्री निर्देश क्रमे कोरोना रे प्राण हराई सांबादिक मानकर एक तालिका प्रस्तुत करा जाउछि। मृत सांबादिक मानकर सूची प्रस्तुत हेबा परे सेमानकु 10 लाख टंकार सहायता दिया जिवो। नंबर 7 ओडिशा को प्रशंसा कले मोदी। काली मन की बात कार्यक्रम में देशवासी को संबोधित करिसंती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। कोरोना योद्धा मानक प्रशंसा करने सहित बात्या मुकाबिला रे राज्य मानक सबुठारु अधिक प्रशंसा करिसंती मोदी। 10 दिन मध्य देश में 2टी बात्या आसीछि। बात्या मुकाबिला रे राज्य गुड़िकर उद्यम प्रशंसनीय बोली प्रधानमंत्री मन की बात रे कहिसंती। नंबर 8 जून 1 रु उत्तर प्रदेश रे अनलॉक। उत्तर प्रदेश रे जून 1 तारिख ठारू आरंभ हेउछि अनलॉक प्रक्रिया। सरकार आदेश अनुसार
कंटेनमेंट जोन व्यतीत समस्त दुकान बजार गुड़िक सोमवार ठारू शुक्रवार पर्यंत सकाळ 7टाରୁ संध्या 7टा पर्यंत खोला रहिबो एवं शनिवार एवं रविवार दिन कटकणा जारी रहिबो। ଯେଉଁ ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକରେ 600ରୁ ଅଧିକ ସକ୍ରିୟ ମାମଲା ରହିଛି ସେ ଜିଲ୍ଲାଗୁଡ଼ିକରେ କଟକଣାକୁ କୋହଳ କରାଯିବ ନାହିଁ। नंबर 9 कर्णाटकରେ बढ़िबनी लॉकडाउन। कर्णाटकରେ आउ बढ़िब नाही लॉकडाउन। कर्णाटक गृहमंत्री कहिसंती राज्य रे चलीथिबा लॉकडाउन जून 7 तारिख पर्यंत जारी रहिबो। पूर्वरु जारी करा जायथिबा समस्त कटकणा जून 7 पर्यंत रहिबो। एहा पर जून 7 तारिख ठारू आउ लॉकडाउन वृद्धि करा जिवो नाही। नंबर 10 हरियाणा रे बढ़िला लॉकडाउन। कोरोना संक्रमण को दृष्टि रखी हरियाणा रे जून 7 तारिख पर्यंत लॉकडाउन को वृद्धि करा जिवो बोली हरियाणा सरकार निष्पत्ति नेइचंती। तेबे एही अवधि मध्यरे दुकान सबु सकाळ 9टारू दिन 3टा पर्यंत खोला रहिबो। हेले दुकानी माने ऑड इवेन फॉर्मूला अपनाइबे बोली कुहा जायछि। जून 15 तारिख पर्यंत शिक्षानुष्ठान गुड़िक बंद रहिबो एवं राति 10 रु सकाळ 5टा पर्यंत राज्य रे कर्फ्यू जारी रहिबो बोली हरियाणा मुख्यमंत्री मोहन लाल खट्टर कहिसंती। नंबर 11 ओडिशा रे 100 छुईला पेट्रोल दर। राज्य रे रेकर्ड छुईला पेट्रोल दर। मालकानगिरी जिल्ला रे पेट्रोल दर आज 100 टंका टपिछि। मालकानगिरी जिल्लार काली मेला रे आज पेट्रोल दर 100 टंका 72 पैसा रे पहुंचिछि। या सहित स्पीडी पेट्रोल दर 103 टंका 78 पैसा रे पहुंचिछि। या सहित डीजेल दर मध्य 100 पाखापाखि हेलाणी। डीजेल दर 98 टंका 29 पैसा रे पहुंचिछि। एहार सीधा सड़क बोझ ग्राहकों ऊपर पड़ुछि। नंबर 12 बात्या अंचल बुलिले धर्मेंद्र प्रधान। आकाश मार्गरू आज बात्या प्रभावित अंचल को अनुध्यान करिसेंती केंद्र मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। धामरा पोर्ट हेलीपैड रे अवतरण करथिले केंद्र मंत्री। एहा परे भद्रक जिलार चांदबाली धामरा वासुदेवपुर अंचल को आकाश मार्गर बुली परिदर्शन करिसेंती। नंबर 13 ओडिशा रे 25 ब्लैक फंगस रोगी। ओडिशा रे 25 जन ब्लैक फंगस रोगी चिन्हट होइचंती। ए नै सूचना दैचंती स्वास्थ्य विभागर एसीएस प्रदीप महापात्र। से कहिचंती अन्य राज्य रे हजार हजार ब्लैक फंगस रोगी अछंती मात्र आम राज्य रे ब्लैक फंगस को नै सेपरी कोनसे स्थिति नाही। 3 जन ब्लैक फंगस रोगी प्राण हराइचंती मात्र सेमाने भिन्न कारण पई प्राण हराइचंती। ब्लैक फंगस रो चिकित्सा पई जेउ इंजेक्शन दरकार केंद्र को मगा जाइए ताहा आसुची एवं बंटा जाउची। आसंता सप्ताह बेलू स्थिति सुधुरी आसिबो बोली श्री महापात्र कहते। नंबर 14 विलंब हो पारे मौसुमी वायु। एथर राज्य को विलंब रे आसिबो मौसुमी वायु। जून 3 तारिख रे केरल छुईब मौसुमी वायु। भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु ए नै पूर्वानुमान करा जायछि। तेबे आज मौसुमी वायु केरल छुईबा नै आकलन करथिला पाणीपाग विभाग किंतु 2 दिन विलंब हेबो एथिपई पाणीपाग विभाग कहिछि। तेबे केरल छुईबा परे 2 सप्ताह मध्य रे ओडिशा रे मौसुमी वायु प्रवेश करिबो किंतु राज्य रे आगामी 4 दिन पर्यंत काल बैशाखीर संभावना रही। नंबर 15 कोरोना पाई बढ़िला मैन पावर। कोरोना सहित लड़ई पाई सबुबले राज्य सरकार प्रस्तुत अछंती। ए नै पुणी थरे सूचना दैचंती एसीएस प्रदीप महापात्र। कोरोना विपक्ष लड़ई रे प्रशासन पक्षरु आउ 2 पाद बढ़ा जाइछि। दिनकु दिन कोरोनार मृत्यु संख्या एवं संक्रमण वृद्धि पाउथिबारु स्वास्थ्य विभाग पक्षरु मैन पावर को वृद्धि करा जाइछि। एबे राज्य रे इमरजेंसी पाई 3800 मैन पावर रिजर्व रखा जाइछि। नंबर 16 राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर। कोविड महामारी समय रे लोकंक उपकारिता पाई सरकार सृष्टि करिथिबा 4टी जातीय स्तरीय हेल्पलाइन नंबर गुड़िक संक्रांत रे सचेतन सृष्टि करने को सूचना और प्रसारण मंत्रालय पक्षरु सबु घरोई टीवी चैनल गुड़िक निर्देश देइचंती। एही नंबर गुड़िक हेउचे स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर 1075, महिला और शिशु विकास मंत्रालय हेल्पलाइन नंबर 1098, वरिष्ठ नागरिक मानक पई न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय नंबर हेउचे 14567। नंबर 17 एसबीआई रो नुआ नियम। भारतीय स्टेट बैंक तार ग्राहक मानक लगी कोरोना काल रे टंका उठाण नियम कोहल करिछि। एसबीआई जारी करिथिबा नोटिफिकेशन अनुसार एबे नॉन होम कैश विड्रॉल सीमा बढ़ा जाइछि। एबे ग्राहक माने चाहिले गोटे दिन रे 25,000 टंका पर्यंत टंका उठाई पारिबे। यह सहित एसबीआई ग्राहक माने चेक माध्यम रे 1 लाख टंका पर्यंत उठाई पारिबे एवं थर्ड पार्टी अर्थात आपण जहाको चेक देबे से मध्य टंका 50,000 टंका पर्यंत उठाई पारिबे।
नंबर 18 जून मासरे उपलब्ध हेब 12 कोटी टीका। कोरोना विरोधी लड़ाई रे देश में चली टीकाकरण रे ए पर्यंत 21 कोटी 20 लक्ष 66,614 जन को टीका दि जाइए। ए नहीं केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय कही तेबे 24 घंटा मध्य देश में 30 लक्ष लोक मानक टीका दि जाइए बोली केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय कही। तेबे यही जून मासरे प्राय 12 कोटी डोज उपलब्ध हेब बोली केंद्र सरकार कहते। नंबर 19 देश में लागू हेब नुआ टीका नीति। जदि सबकिछि ठीक ठाक चलिबो तेबे आगामी दिन में लोक मानक दि जाउथिबा कोरोना टीकार बहुत बड़ परिवर्तन हेबा पई जाउचंती। वैज्ञानिक माने एबे एभली परीक्षा करिवारे लागिचंती कि आगामी दिन में लोकन को मिक्स एंड मैच टीका दि जाइबो। यार अर्थ हेउछि गोटिए लोकन को प्रथम डोज टीका गोटिए कंपनी रो दि जाइथिबा बेले द्वितीय डोज टीका अन्य कंपनी रो दि जाई परिबो। नंबर 20 ओडिया भाषा साहित्य और संस्कृति चैनल आरंभ। ओडिया भाषा साहित्य और संस्कृति विभाग तरफ सरकारी यूट्यूब चैनल रविवार दिन शुभारंभ करा जाइछि। ओडिशार कला संस्कृति ऐतिह्य एवं परंपरा को सुदूर प्रसार करने पर प्रचेष्टा आरंभ करा जाइछि। मुख्य शासन सचिव विष्णुप्रद सेठी निर्देश क्रमे रंजन कुमार दास एही यूट्यूब चैनल को लोकार्पण करिसेंती। नंबर 21 कला दिवस पालिबे डाक्तर। एलोपैथिक औषध और चिकित्सा को नहीं बाबा रामदेवंकर विवादीय बयान एवं तांको पई अड़ुआ सृष्टि करुचे। ए नहीं रेजिमेंट डाक्तर संघ पक्षर सारा देश में जून 1 रे बाबा रामदेवंक विरोध में कला दिवस पालन कराजिबो बोली निष्पत्ति होईचे। यह सहित संघ तरफ कहा जायछि कि बाबा रामदेव बिना शर्त रे क्षमा प्रार्थना करंतु। नंबर 22 2021 सुधा सरिब टीकाकरण। चलित वर्ष शेष सुधा समस्त प्राप्त वयस्क लोक मानक टीकाकरण कार्य संपूर्ण कराजिबो बोली केंद्र मंत्री प्रकाश जावड़ेकर सांबादिक सम्मेलन में कहते। प्रकाश जावड़ेकर कहते कांग्रेस नेता राहुल गांधी द्वारा देश में टीकाकरण व्यवस्था को नहीं दि जाइथिबा बयान उपरे जवाब दे से कहते राहुल गांधी कांग्रेस शासित राज्य में टीकाकरण को नहीं लगी रही चरम व्यवस्था प्रति ध्यान देवा उचित। नंबर 23 इतिहास रचिले झांग वांग। दृढ़ इच्छा शक्ति थिले दुनियार कौन भी कार्य असंभव नुहे जहां प्रमाण कर देखाई चीन रो दृष्टिशक्ति नथिबा 46 वर्षीय झांग वांग। दुनियार सबुठार उच्च माउंटेन एवरेस्ट उपर को चढ़ीथिबा दृष्टिहीन व्यक्ति मध्य झांग हेउचंती विश्वर तृतीय और एशिया महादेश रे प्रथम व्यक्ति। यही अभियान बेले तांको सहित 3 जण गाइड मध्य थिले। नंबर 24 महाराष्ट्र सचिवालय रे बोमा। महाराष्ट्र सचिवालय रे बोमा थिबा खबर आसिबा परे सचिवालय और यार आखपाख अंचल रे सुरक्षा व्यवस्था को कड़ाकड़ी करा जाइछि। यह सहित बोमा चिन्हट और निष्क्रियकारी टीम सहायता रे महाराष्ट्र विधानमंडल सचिवालय को तन्न तन्न करी जांच मध्य करा जाइछि। पुलिस कहिछि कि कंट्रोल रूम को एक फोन कॉल आसिथिला। फोन करिथिबा व्यक्ति जनक सचिवालय रे बोमा थिबा कथा सूचना देइथिला। नंबर 25 चोरी होइथिबा जिनिस उद्धार हेले सूचना मिलिबो। भुवनेश्वर रे चोरी होइथिबा जिनिस उद्धार हैला कि नहीं एथिपाई थाना को बारंबार जिबाकू पड़िबनी। कारण कमिशनरेट पुलिस आरंभ करने को जाउची एक वेबसाइट जेउथिरे भुवनेश्वर पुलिस द्वारा जबत होइथिबा समस्त सामग्रीर विवरणी एही वेबसाइट रे मिली पारिबो, जहा द्वारा लोक मानकू उद्धार जिनिस संपर्क रे सूचना पाइबाकू बारंबार थाना को जिबाकू पड़िबनी। नंबर 26 संग्रह हेला रविधान। खाद्य जोगाण और खाउटी कल्याण विभाग पक्षर फैक्स और लैंप्स जरिया राज्यर 14 जिलूर सर्वाधिक 4,25,000 मेट्रिक टन रविधान संग्रह करा जाइछि। सोसाइटी गुड़िकरे कड़ाकड़ी कोविड कटकणा को अनुपालन करने सहित रविधान संग्रह करने को निर्देश देइथिले विभागीय मंत्री। नंबर 27 आईपीएल मैच खेलिबेनी एही खेलाड़ी। आईपीएल रो 14तम संस्करण रो बड़का मैच यूई रे खेला जिवो। तेबे रविवार दिन कोलकाता नाइट राइडर्स को एक शक्त धक्का लागिछि। दलर स्टार बोलर पैट कमिन्स आईपीएल रो बाकी मैच खेलिबे नाही बोली कहचंती। कोलकाता कमिन्स को 2020 रे 15.5 कोटी टंका रे किनिथिला। जदि कमिन्स बाकी थिबा मैच खेलिबे नाही ताहाले तांको मात्र 7.75 कोटी टंका मिलिबो।
नंबर 28 ଗାଭାସ୍କରଙ୍କ ଭବିଷ୍ୟବାଣୀ ଆସନ୍ତା ମାସରେ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଂଲଣ୍ଡ ଗସ୍ତ କରିବେ। ଜୁନ୍ ମାସରେ ବିଶ୍ୱ ଟେଷ୍ଟ ଚାମ୍ପିଅନସିପ୍ ଫାଇନାଲ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳିବା ପରେ ଭାରତ ଅଗଷ୍ଟରେ ଇଂଲଣ୍ଡ ବିପକ୍ଷ 5 ମ୍ୟାଚ୍ ବିଶିଷ୍ଟ ସିରିଜ୍ ଖେଳିବେ। ତେବେ ଚଳିତ ବର୍ଷ ଭାରତ ଗସ୍ତରେ ଆସିଥିବା ଇଂଲଣ୍ଡ ଟେଷ୍ଟ ସିରିଜରେ ଶୋଚନୀୟ ଭାବରେ ପରାଜୟ ହୋଇଥିଲା। ଇଂଲଣ୍ଡ ତାର ନିଜ ମାଟିରେ ଭାରତଠାରୁ ପ୍ରତିଶୋଧ ନେବା ପାଇଁ ଗ୍ରୀନ୍ ଟପ୍ ୱିକେଟ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବ ବୋଲି କିମ୍ବଦନ୍ତୀ କ୍ରିକେଟର ସୁନୀଲ ଗାଭାସ୍କର କହିଛନ୍ତି।